ये देख सकते हैं एक स्क्रैच भी नहीं आया। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। दोस्तों आज हम अपने किचन में अंडे बॉईल करेंगे। ये बहुत सी डिशेस में यूज़ होते हैं बॉयल एग्स, और सर्दियां आ गई हैं, लोग बहुत शौक़ से अंडे खाते हैं। तो मैं बहुत ही इजी तरीके से आपको अंडों को बॉईल करना सिखाऊंगी। और सबको आते ही हैं वैसे तो अंडे बॉईल करना, बट मेरे तरीके से भी आप लोग एक दफ़ा बॉईल करके देखिए, आपको बहुत पसंद आएगा। तो इसके लिए हमें कुछ ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत नहीं है। हम अंडे ले लेंगे, पानी लेंगे और सॉल्ट लेंगे, बस। ये मैंने अंडे लिए हैं। अब मैं पानी ऐड करूँगी बाउल में और सॉल्ट। तो बस आप लोग, ये बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स हैं, तो इससे हम अंडे बॉईल करेंगे। इसका छिलका बहुत ही आसानी से उतर जाएगा, ये आप लोग अभी वीडियो में देखिएगा। तो चलिए अंडे बॉईल करना स्टार्ट करते हैं। तो चलिए दोस्तों अंडे बॉईल करना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये 6 अंडे ले लिए। हमें इन 6 अंडों को बॉईल करना है। कोई भी पॉट ले लें आप, उसके अंदर आप मतलब कि इतना पानी ऐड करें कि अंडे उसमें अच्छे तरीके से डिप हो जाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर मैं अंडे इसमें रख रही हूँ। और अच्छे अंडों की पहचान ये होती है, जो अंडे ठीक होते हैं, कि जब आप पानी में उसको रखेंगे तो वो पानी में डूब जाएंगे। और अगर जो अंडे ख़राब होते हैं तो वो पानी से ऊपर आ जाते हैं। तो इससे आपको पहचान हो जाएगी कि अंडे हमारे ठीक हैं या ख़राब। तो ये 6 अंडे मैंने पानी में ऐड कर दिए हैं। यहाँ पर ये मैं सॉल्ट ऐड कर दूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये 1 टेबलस्पून मैंने सॉल्ट ऐड किया है। इससे हमारे जो अंडे हम बॉईल करेंगे, इसका छिलका जो है बहुत आसानी से उतर जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ्लेम ऑन करेंगे। तो चलिए दोस्तों, ये देखिए मैंने फ्लेम ऑन कर दी है। अब ये हम हाई फ्लेम पर भी हम अंडों को बॉईल कर सकते हैं और मीडियम फ्लेम पर भी। तो अब ये आपकी चॉइस है। अगर आपको जल्दी बॉईल करने तो आप हाई फ्लेम कर दें, और अगर आपको मतलब टाइम है तो ये तकरीबन मैक्सिमम 8 से 10 मिनट के अंदर अंडे बॉईल बहुत ही अच्छे हो जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, ये अंडे बॉईल होने के लिए हमने रख दिए हैं, मीडियम फ्लेम पर मैंने रख दिए हैं इसे। और मैं इसको कवर कर देती हूँ। अब मैं आपको 5 मिनट बाद इसका रिज़ल्ट दिखाती हूँ। तो देखिए दोस्तों, 5 मिनट हो चुके हैं। दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल फरीस किचन को सब्सक्राइब कीजिए और साथ लगे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि इससे हमारी हर न्यू अपलोड सबसे पहले आप तक पहुंच सके, और ये बिल्कुल फ्री है। अब 5 मिनट बाद मैं आपको लिड हटाकर दिखाती हूँ। ये देखिए कितने अच्छे तरीके से अंडे बॉईल हो रहे हैं। तो बस आप इसे अब 10 मिनट तक वेट करें। 10 मिनट में ये बहुत अच्छे बॉईल हो जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, अंडे बॉईल हो चुके हैं, 10 मिनट हो चुके हैं। अब हम चेक करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम इन्हें निकाल लेते हैं। अब मैं आपको इन्हें छील के दिखाती हूँ। तो चलिए दोस्तों, अब हम इसे जो है ना, इसका छिलका उतारते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत ज़्यादा गर्म है। ये देखिए, कुछ भी नहीं किया मैंने, सिर्फ हल्का सा हाथ से इसे इस तरीके से किया है, दबाया है, और ये देखिए छिलका खुद ब खुद उतर रहा है। ये देखिए, मैंने पानी में भी नहीं रखा है इन्हें, कुछ भी नहीं किया, बस सिंपली आपके सामने मैंने डिश में से निकाला है, और ये देखिए छिलका इसका खुद उतर रहा है। ये सारा कमाल नमक डालने का है, जो हमने सॉल्ट ऐड किया था, ये उसकी वजह से छिलका इसका उतर गया है बहुत ही आसानी से। ये देखिए, एक हाथ से उतर रहा है। ये आप देख सकते हैं कि मुझे दोनों हाथ यूज़ करने नहीं पड़ रहे हैं। ये देखिए, अब मैं इसी तरीके से सारे छील लेती। ये देख सकते हैं आप, मैं कुछ नहीं कर रही हूँ। ये देखिए, ये छिलका खुद ब खुद इसका रिमूव हो रहा है। ये देख सकते हैं, एक स्क्रैच भी नहीं आया इस अंडे पे। बस आप इस तरीके से अंडों को बॉईल कीजिए। हमारा तरीका आप
फॉलो कीजिए, इंशाल्लाह आपको बहुत अच्छा लगेगा। लास्ट भी हो गया। तो बताइए आपको कैसी लगी ये अंडे बॉईल करने की रेसिपी। कमेंट सेक्शन में आप मुझे ज़रूर बताइएगा, ताकि मैं मज़ीद आप लोग के लिए अच्छी अच्छी वीडियोस ला सकूं। हमारी हौसला अफजाई कीजिएगा। तो ये लीजिए, अंडे बॉईल हो चुके हैं और आपने देखा कि कितनी आसानी से मैंने इन अंडों को बॉईल किया है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ब्लैक पेपर सॉल्ट के साथ आप इसे गर्मा गर्म खाइए। एक मैं आपको कट करके भी दिखा देती हूँ। तो ये लीजिए, मैं आपको एक कट करके दिखा देती हूँ। ये देखिए। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा आप हमारी रेसिपी को, और अपनी दुआओं में मुझे भी याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।